हेलो एंड वेलकम गाइस, मेरा नाम है लालुद्दीन मिस्त्री और आप देख रहे हैं बिलीव मी। आज मेरे पास ये मॉर्फो है एक, जो कि फिंगर स्कैनर मैं अपने मोबाइल कंप्यूटर में यूज़ करता हूँ और इसकी वायर पूरी तरह से ख़राब हो गई है। ठीक है, तो इसकी वायर मैंने ऑनलाइन से खरीद लिया है, इसको हम बदलेंगे। और इसे मैंने वैसे ही खोल लिया है इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप कुछ यहाँ से थोड़ा सा प्रेशर लगाएंगे तो खुल जाता है, और एकदम से चिपका हुआ होता है, तो आप थोड़ा सा प्रेशर लगाएंगे तो ये खुल जाता है। ठीक है, और ये अंदर से कुछ इस तरीके से दिखता है और इधर इसका सॉकेट है, आपको धीरे धीरे इसको निकाल लेनी है। ठीक है, और ज़्यादातर इसकी वायर में प्रॉब्लम होती है, इसकी बॉडी या मशीनरी में कोई प्रॉब्लम शायद ही होती है, लेकिन हमने इस वायर को बदल के देखना है कि इसके बाद चलता है कि नहीं। ठीक है, और इसे मैंने स्क्रूड्राइवर से खोल लिया। आप थोड़ा सा प्रेशर लगाएंगे तो खुल जाता है, थोड़ा मुश्किल है लेकिन थोड़ा सा प्रेशर देंगे आप तो खुल जाता है। उसके बाद हम इसको खोल लेते हैं। तो मेरे पास ये ब्लेड है और इसकी मदद से मैं इसे काट लेता हूँ। ये इसकी वायर है, अब देख लीजिए। और इसे मैंने ऑनलाइन अमेजोन से बाय किया है। इसे भी हम खोल लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये लगता है। ठीक है, ये देखिए इसका पिन, और फोकस नहीं हो रहा, तो फोकस नहीं हो रहा, अब देख लीजिए। ओके, तो अब हम इसे लगाएंगे, इसको निकाल के, इस वायर को निकाल के। ठीक है, तो चलिए इस सब कुछ को हम साइड करते हैं और धीरे धीरे इसे खोल लेते हैं। तो वैसे अब हम खोल लेते हैं। तो इसे आप थोड़ा सा देख के निकालेंगे तो खींचेंगे तो निकल आएगा। ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ एक बार, और ये देखिए निकल आई है। ओके, अब हम इसे बहुत ही सटीकता से इसमें लगा देंगे। ओके, तो ब्लैक जो है वो उस तरफ होना चाहिए, और आप इसे धीरे धीरे नाजुक हाथों से आप इसे लगा दीजिए। तो गाइस मेरे हिसाब से ये एकदम परफेक्ट है और ज़्यादा कुछ मुश्किल इसमें नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। और ये जो वायर है ये शायद ख़राब हो गई होगी, तो इसे हम साइड कर देते हैं। इसे हम फेंकेंगे नहीं, हम साइड कर देते हैं और इसको अच्छी तरह से चिपका दीजिए। ओके, कुछ इस तरीके से। इसके बाद आप इसे धीरे धीरे इधर पैक कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से मेरे हिसाब से ठीक है ये। ओके, अब हम इसे अच्छी तरह से यहाँ पे बिठा देते हैं और तो इस अब इसके ढक्कन को लगा देंगे अच्छे से, कुछ इस तरीके से। आप ज़रूर इसमें कोई गम वगैरह इस्तेमाल करें, ठीक है, ताकि अच्छे से लग जाए और वायर की कोई दिक्कत ही ना हो। ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब इसे ये तो अच्छे से लग नहीं रही है क्योंकि इसमें कोई स्क्रू वगैरह तो है नहीं, हम अच्छे से गम लगा देंगे तो ये परफेक्ट बैठ जाएगा। या फिर आप यहाँ पे कोई गटर वगैरह लगा दीजिए।
करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि काम कर रही है कि नहीं। ओके, तो चलिए मैं अपनी कंप्यूटर पे आपको लगा के दिखा देता हूँ कि काम कर रही है कि नहीं। और गाइस मैंने फाइनली इसे कनेक्ट कर दिया है कुछ इस तरीके से, देख लीजिए आप, ये मेरी फ़ोन के साथ और ये अटैच है। ठीक है, अब मैं अपनी फ़ोन को ऑन करता हूँ और ये देखिए यहाँ पे मैंने टैप किया, यहाँ पे दिखा रही है डिवाइस इज़ रेडी। और ये देखते हैं, ये देखिए ये मैंने फिंगर दे दी और ये देखिए स्कैन शुरू कर दी इसने। बायोमेट्रिक डज नॉट मैच, मतलब मेरी फिंगरप्रिंट मैच नहीं हुआ है, लेकिन सिस्टम काम कर रही है। एक बार और ट्राई करते हैं। ओके, ये मैंने दोबारा मारा, ये देखते हैं, ये देखिए एक और बार। अब देखते हैं, तो वैसे देखिए मेरी बैलेंस दिखा दिया इसने। ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो वैसे इसका मतलब ये है पूरा सिस्टम एकदम रेडी हो गई है हमें, और अब हम इसे काम कर सकते हैं। इसको हम अब इसे फेविक्विक से धीरे से चिपका देंगे या फिर गटर वगैरह लगा के हम इसे चिपका देंगे और ये बिल्कुल काम करना शुरू कर देगी। ओके, आज के लिए वीडियो इतना ही। ओके, थैंक यू, बाय।